मिथुन चक्रवर्ती। ओए साला, अरे अपन का नाम शंकर है। अरे क्या बात क्या बात क्या बात। अरे दुनिया में सब कुछ अच्छा चल रहा होता है और कोई विलन आके अरे शंकर की बहन को उठा के ले जाता है। अरे शंकर ऐसा कभी बर्दाश्त नहीं करेगा। अरे तुरंत एक्शन लेगा। उसके बाद में आते हैं हमारे जैकी श्रॉफ। बोलो तो बिड़ो, मेरा बच्चा है तो, मेरा बच्चा है बिड़ो, बिड़ो बच्चा है। बोलो तो बिड़ो, मैं आपको एक सुझाव देने आया हूँ। बोलो तो बिड़ो, पेड़ काटने का नहीं, पेड़ लगाने का है। इससे क्या है, वातावरण बहुत शुद्ध रहता है। उसके बाद में हमारे आते हैं शत्रुघ्न सिन्हा। खामोश, मैं जले को राख कहता है और बोझे को खाक कहता है। जिस बारूद से निकलता हुआ धुआं उसको विशंबर नाथ कहते। बे खामोश, बे शाम है तो बोल देना चैन वायदा। बहुत अकेले ससुरे में, बेशक आ जाए मैदान में। उसके बाद में एक और एक्टर आते हैं इरफान खान। जी भैया बे क्या कर रहे हो, मतलब बे बड़ा समझ लो, मतलब बे बड़ा बाप मारा अंजारों में बेटा पराउस, बेटा बे लिख लो, बे दिमाग में बत्ती ला के डालो बे, समझना। मतलब बे बेटा समझ लो, मतलब बे गुलाबी होठों के चक्करों में नहीं बेटा, मतलब बे गुलाबी नोटों के चक्करों में रहो, तभी तुम्हारा कुछ होने वाला बे। मतलब बे एलईडी बल्ब लगाओ, तुम्हारी दिमाग की बत्ती जलेगी और दिमाग में बत्ती जला के डालो बे, समझ लो ना।